सो ही गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज का ब्लॉग कुछ अलग गाइस, अपने ब्लू एंजल का टायर चेंज करवाने जा रहे हैं गाइस। पिछला अगला दोनों, अभी फ़िलहाल टायर चेंज नहीं करवाएंगे, अपन पता करने जा रहे हैं सिटी की तरफ। तो टायर का प्राइस वगैरह देखेंगे और लेके आएंगे दोनों का, जो भी होगा गाइस। जितना भी टायर का प्राइस रहे उससे मतलब नहीं है, बस अपने को लगवाना है तो लगवाना है आज के टाइम में। देखते हैं आगे क्या होता है। बहुत गर्म हवा चल रहा है। हाँ अरे बाप, जैकेट भी नहीं पहना मैंने। सोचा था धूप था, बहुत ही ज़्यादा धूप था, तो इस वजह से मैंने जैकेट पहना हुआ था, लेकिन बहुत ही गर्मी लग रही थी गैस, तो मैंने उतार दिया। फिर चला रहा है यार ट्रक वाला। चल चल पार कर ले भाई। तेरा सिर कैसे पे पड़ रहा है मेरे हेलमेट में? हैं? नींद लग रहा है। नींद? ज़्यादा दौड़ाना मत। हाँ नहीं दौड़ा रहा हूँ, ज़्यादा दौड़ाना भी नहीं है गाइस, वरना टायर कब ब्लास्ट हो जाए कोई ठिकाना नहीं है इसका। वैसे अचानक से नज़र पड़ी, वरना मैं सोच रहा था ये तो ऑलमोस्ट चल ही जाएगा, जितना भी लगभग चलेगा। बट अचानक से नज़र पड़ी उस पर, तो वो एयर भरा पड़ा है थोड़ा सा। मेरे को भी प्यास लग रही है, बट अपना काम करवा लें, फिर जो भी करना है करेंगे, खाना पीना जो भी है। फिर डायरेक्ट शॉप पे, फिर वहाँ पूछते हैं क्या प्राइस है। टायर का कुछ नहीं है वहाँ जुगाड़। फाइनली अपन पहुंच ही गए उस जगह पर। देख सकते हैं लोगों का रिएक्शन। फाइनली अपन पहुंच ही गए गाइस, जहाँ पहुंचना था अपने को। नमस्ते अंकल। अरे वही टायर के लिए बोला था, फ्रंट वाला। हाँ देख ले रहा हूँ एक बार। हाँ वही है, 180-17। देख सकते हैं गाइस, यहाँ बहुत ही अच्छा सर्विस होता है बजाज का। जितना भी बजाज का गाड़ी है, बहुत ही बेहतरीन सर्विस होता है। आपका दिल खुश हो जाएगा। अगर अंबिकापुर से हैं आप तो यहीं करवाइए। और ये रहा अपना फ्रंट का टायर। देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लग रहा है। 80-17, हाँ यही है। कितना हुआ अंकल? 18 ना? नहीं 18 अंकल आपसे। जुगाड़ था तो आप बोले ना, हम लोग 2600 में बेचते थे। हमको तो आप फोन करते हैं तो हम लोग को पता भी नहीं चलता कि अपना आदमी है। हम लोग हाँ। फोन करते हैं तो हम लोग डर से ही 50 रुपये उसको कम बता देते हैं। 2600 रुपये का रेट है हम लोग। नहीं समझ रहा हूँ मैं। हाँ। मैं फोन में बात ही मैं पहचाना भी नहीं। आप बोले मैं कहीं चलो रात का टाइम है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ क्या होता है, हम लोग को 60 रुपये या 70 रुपये टायर मिलता है। ठीक है ना अंकल, कोई बात नहीं। फ़ोन पे कर दे रहा हूँ ना मैं तो। हो गया अंकल ना? हो गया ब्रो। देख सकते हैं फिर बाइक एकदम दमदार बन जाएगी। खैर गाइस, चेक करिए, अभी कुछ चेक नहीं करेंगे, आगे दिखाएंगे पूरा इसको फिट करवाने के बाद। तो चलिए शॉप में पहुंचते हैं गाइस, टायर लगवाते टाइम।
तो ये गाइस अभी आए हुए हैं अपन रिपेयर करवाने टायर का, सॉरी टायर एक्सचेंज, सॉरी टायर को चेंज करवाने में हैं, देख सकते हैं। और आर का हालत देख सकते हैं कैसा हो चुका है, बिना टायर का हो चुका है तो पीछे टायर से। और जो हम लोग का टायर है वो देख सकते हैं बीच में पड़ा हुआ पूरा घिसा हुआ है। बहुत ही चला गाइस, 5 साल बहुत ही मायने रखता है ये। तो देख सकते हैं हालत पूरा ख़राब है गाड़ी का। अभी इस टायर को इंस्टॉल करते हैं पीछे, फिर आपको दिखाते हैं। नहीं दिया, फिर लगा बतियाने, मैं दिया उसको पूछिएगा, दोबारा नहीं मिलेगा पाना हुआ है, पाना इंस्टॉल हो रहा है, पुराना वाला है, दिया रहा है लेकिन लगता है। तो गाइस अपन फाइनली अपना गाड़ी का जितना भी काम था सब हमने करवा चुका। जितना भी टायर लगवाना था, फर्स्ट में फ्रंट वाला, बैक का, दोनों काम करवा चुके। बहुत ही लेट लग गया गाइस, बहुत ही भीड़ था, तो इस वजह से देख सकते हैं नाइट हो गया। अपन दिन में निकले हुए थे तो नाइट हो गया गाइस काम करवाते करवाते। तो चलिए आपको दिखाता हूँ गाड़ी का रिव्यू, टायर वगैरह का कैसा दिख रहा है लुक में। गाड़ी शोरूम से होके आया हुआ है ऐसा लग रहा है गाइस, दिखाता हूँ आपको। भाई देखिए, चेक करिए टायर, चेक करिए गाइस, सामने का फ्रंट वाला ये रहा, ये देखिए बहुत बेहतरीन लग रहा है। और दिखाता हूँ इसका बैक का, बैक का भी देख लीजिए, ये रहा टायर लग चुका है अपना टायर। और गन्नू पूरा तैयार है रेसिंग करने के मूड में, तो पूरा एकदम चमक रही है गाइस। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। देख सकते हैं लुक में बेहतरीन लग रही है आरएस। तो ऐसे ही वीडियो और आप तक लेते आते रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, और क्वालिटी पे भी फ़र्क पड़ रहा है गाइस, नाइट हो चुका है। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। ओके गाइस, लव यू ऑल, थैंक यू।